होता है। हमारा हार्ट का साउंड क्या है? लबडब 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 लबडब। ये क्या है? एक हार्ट की साउंड है। ये हार्ट साउंड कैसे उत्पन्न होता है जरा देखिए। जब ये ब्लड जो है, देखिए इधर से भी ब्लड आ रहा है, इधर से भी ब्लड आ रहा है, देखिए खुला और ब्लड आ चुका है तो ये दोनों बंद होगा, तो ट्राई और बाइकस्पिड वाल्व में तो लब साउंड प्रोड्यूस होगा। और जब ब्लड यहां जाएगा सेमिल्यूनर वाल्व से तो ये भी क्लोज हो गया तो डब साउंड। तो जब ये ब्लड ट्राई एंड बाइकस्पिड वाल्व जब बंद होंगे तो लब साउंड। और इसके बाद जब ये सेमिल्यूनर वाल्व देखिए ब्लड जाने के बाद जब बंद होगा तो अब ये बंद होगा, ए और ये बंद होंगे, अब ये डब साउंड। तो ट्राई और बाइकस्पिड वाल्व जब बंद होंगे तो लब साउंड, और जब सेमिल्यूनर वाल्व जब बंद होंगे तो डब साउंड प्रोड्यूस। लबडब पास लबडब करते रहता है। अब उसी साउंड को आप किससे? स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। थैंक यू वेरी मच। आपने देखा हार्ट के बारे में। पढ़ते लिखते रहिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और आगे शेयर करिए। थैंक यू।